अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ कि सब खैरियत से होंगे। आज मैं आप लोगों के लिए लाया हूँ बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार सी चिकन स्टीम रोस्ट की रेसिपी। बहुत ही इजी सी रेसिपी है, दावत स्पेशल रेसिपी है। आप इसको दावतों में बना के सर्व कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसके लिए यहाँ पे मैंने चिकन थाई लिया है, लेग पीस के साथ पूरा ये बड़ा सा पीस। इसको हमने डीपली कट लगा लिए हैं ताकि मसाला जब हम लगाएं तो इसके अंदर तक सही से रचे। तो ये मैंने यहाँ पे तकरीबन 6 अदद ले लिए हैं। अब हम इसमें स्पाइसेस ऐड करेंगे। नमक 1 टीस्पून, लाल मिर्च का पाउडर 1 टेबलस्पून, हल्दी 1 टीस्पून, लहसुन पाउडर 1 टेबलस्पून, चिली फ्लेक्स 1 टेबलस्पून और इसमें धनिया पाउडर जाएगा 1 एंड हाफ टेबलस्पून और ज़ीरा पाउडर जाएगा, क्रश किया हुआ ज़ीरा है 1 टीस्पून। बस ये सारे मसाले जो है वो हम इसमें अच्छे से लगा देंगे और इसमें हम ऐड करेंगे 2 कप दही। दही को आपने फेंट लेना है, अच्छा सा क्रीम वाला दही लेना है आपने। तो ये 2 कप हम इसमें ऐड करेंगे दही। तो बस यहाँ पे हमने दही जो है वो अच्छे से ऐड कर दिया है। मसाले जो हैं वो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रख सकते हैं और नमक मिर्च ख़ास तौर पे आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रखें। अगर आपने कम खाना है कम रखें, ज़्यादा खाना है ज़्यादा रखें। सिरका ऐड करेंगे 1 टेबलस्पून और थोड़ा-सा हम ऐड करेंगे इसमें ऑरेंज या येलो फूड कलर जो भी आप कह लें। तो बस हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सारा मसाला जो है वो हम इसके अंदर तक अच्छे से लगाएँगे इसके कट्स में। ये रोस्ट जो है स्टीम रोस्ट इसीलिए अच्छा बनेगा जब आप इसको अच्छे से मैरिनेट करके रखेंगे। मैरिनेट जो है वो इस रेसिपी का मेन हिस्सा है, आपने ज़रूर इसको मैरिनेट करना है। एटलीस्ट 3 टू 4 आवर्स के लिए आपने इसको मैरिनेट करना है। अगर आपके पास टाइम ज़्यादा है, मोस्टली दावतों में ये होता है कि पहले ही पता होता है, तो आप ये ओवरनाइट करके रख दें, फ्रिज में रख दें और कल सिर्फ आप इसको सिर्फ कुक करें। तो ये बहुत ही अच्छा टेंडर सा बन के तैयार होगा। मसाले जो हैं वो अंदर तक चले जाएँगे, टेस्टफुल सा तैयार होगा ये। तो बस ये मिक्स कर लिया है। अब हम इसको मैरिनेट के लिए रख देंगे तकरीबन 4 से 5 घंटे के लिए। तो 4 से 5 घंटे हो गए हैं। अब इसको मैंने चूल्हे पे रख दिया है ताकि पकने के लिए। मीडियम फ्लेम ऑन है और इसका पानी जो है वो दही ने छोड़ दिया है। अब इसी में ये कुक होगा, एक्स्ट्रा पानी वगैरह हमने नहीं डालना कुछ भी, कि अच्छे से गल जाएगा। और जब इसका पानी खुश्क होगा तो ये देखने ये है इसकी लुक। अब बस हमने चूल्हा ऑफ़ कर दिया है, ये अच्छे से गल चुका है। और फ़ॉइल की हमने एक छोटी सी कटोरी ली है, इसमें स्पेस बना के रख देंगे क्योंकि हमने इसको लगाना है धुआँ। कोयले को हमने अच्छे से गर्म कर लिया। अब हम कोयला इसमें रखेंगे और इसके अंदर थोड़े से ऑयल के ड्रॉप्स डालेंगे और बस इसको कवर करके रख देंगे और ये बहुत ही मज़ेदार सा धुआँ जो है वो हमारे चिकन को लग जाएगा। अच्छा, आप चाहें तो इसको अंडा लगा के फ्राई भी कर सकते हैं, उस तरह भी बहुत मज़ा आता है। चाहें तो इस तरह भी कर सकते हैं, नानों के साथ सर्व करें या फिर आप इसको चावलों के साथ, जैसे आपकी मर्ज़ी। तो बस अब हम इसको सर्व करेंगे। बहुत ही मज़ेदार सी ये रेसिपी है, आप ज़रूर ट्राई करें ये रेसिपी अपने घरों में और अपने फैमिली मेम्बर्स को दिखाएँ और फिर मुझे बताएँ कि आपको ये कैसी लगी ये रेसिपी। हमें कमेंट्स में अपनी राय का ज़रूर इज़हार कीजिएगा। अगर आपको हमारी ये रेसिपी अच्छी लगी है तो इसको ज़रूर लाइक कर दें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। और ये देखें बहुत ही मज़ेदार सी हमारी जो रोस्ट है, स्टीम रोस्ट तैयार है। अगर आपको इस तरह से नहीं पसंद तो आप इसको अंडा लगा के फ्राई भी कर लें। दोनों तो बहुत ही अच्छे तरीके हैं। ये देख लें, यह है इसकी फ़ाइनल लुक। इंशाल्लाह एक नई वीडियो में मुलाकात होगी, एक नई और मज़ेदार और आसान सी रेसिपी के साथ। ओके, अल्लाह हाफ़िज़।